इस बार दिवाली में मेहमानों को सिर्फ मीठा मत खिलाइए, मीठे के रूप में हेल्दी खाना खिलाइए, जिससे कि मेहमान भी बहुत खुश हो जाएंगे और आपकी तारीफ करते हुए नहीं थकेंगे। आज की मेरी ये रेसिपी बहुत ही खास है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो हेल्दी रहना पसंद करते हैं लेकिन साथ में मीठा खाए बिना भी नहीं रह सकते हैं। तो अगर आपको भी मीठा खाना बहुत पसंद है लेकिन आपको हेल्दी रहना भी पसंद है, तो आज की ये रेसिपी जरूर देखिएगा। ड्राई फ्रूट बार बनाने के लिए हमें चाहिए 1.5 कप गुड़ का पाउडर या तो छिना हुआ गुड़। यहाँ पर मैंने ऑर्गेनिक गुड़ का पाउडर लिया है, लेकिन आप चाहे तो देसी गुड़ को छील कर ले सकते हैं या तो उसको घिस कर भी ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर इस ब्रांड का ऑर्गेनिक जैगरी पाउडर लिया है, लेकिन आप किसी भी ब्रांड का पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑर्गेनिक गुड़ हमारी सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद है, तो मैं आपको सजेस्ट करना चाहूंगी कि आप रोज के खाने के लिए भी ऑर्गेनिक गुड़ का ही इस्तेमाल करें। 1 कप ओट्स। यहाँ पर मैंने क्वेकर कंपनी के ओट्स का इस्तेमाल किया है, लेकिन आप किसी भी कंपनी के ओट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। ओट्स आपको नजदीकी ग्रोसरी स्टोर में बड़ी आसानी से मिल जाएंगे, नहीं तो आप इसे ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। 1/3 कप पिस्ता, उसको मैंने छोटे टुकड़ों में काट के लिया है। 1/3 कप वॉलनट्स, उसको भी मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है। 1/3 कप बादाम, उसको भी मैंने 2 या 3 हिस्सों में डिवाइड करके ले लिया है। 1/3 कप काजू, उसको भी मैंने छोटे टुकड़ों में चॉप कर लिया है। यहाँ पर मैंने पिस्ता, अखरोट, बादाम और काजू का इस्तेमाल किया है, लेकिन आप अपनी पसंद अनुसार ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं और इसी के साथ में आप हेजलनट, ब्राजील नट जैसे अपने पसंद अनुसार ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। 2 टेबलस्पून सनफ्लावर सीड्स, 2 टेबलस्पून फ्लैक्स सीड्स, 1 टेबलस्पून तिल। यहाँ पर मैंने सनफ्लावर सीड्स, फ्लैक्स सीड्स और सेसमी सीड्स का इस्तेमाल किया है, लेकिन आप चाहे तो इसके साथ में ही पंपकिन सीड्स या तो ब्लैक तिल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। 1/2 टेबलस्पून नींबू का रस, 2 टेबलस्पून शहद और आखिर में हमें चाहिए 1 चुटकी जितना नमक। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले तो एक नॉनस्टिक पैन को गर्म करने के लिए रख देंगे। मैंने यहाँ पर नॉनस्टिक पैन का इस्तेमाल किया है, लेकिन आप किसी भी हैवी बॉटम पैन का इस्तेमाल कर सकते हैं। पैन हल्की गर्म होते उसके अंदर ओट्स डाल देंगे। अब इसमें बादाम, काजू डाल देंगे, पिस्ता भी डाल देंगे, सनफ्लावर सीड्स, फ्लैक्स सीड्स और तिल डाल देंगे। गैस को लो मीडियम फ्लेम पे कर लेंगे और इन सभी ड्राई फ्रूट्स और ओट्स को हम लगातार चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे। इस तरह से ड्राई फ्रूट्स को अच्छे से रोस्ट करके मिठाई बनाएंगे तो जल्दी खराब भी नहीं होगी और टेस्ट भी अच्छा आएगा। आप देख सकते हैं कि मैं इसे लगातार चलाते हुए रोस्ट कर रही हूँ, ताकि ये सभी ओर से अच्छे से रोस्ट हो जाए और कहीं पे भी जले नहीं। मैंने इसे टोटल 4 से 5 मिनट जितना रोस्ट कर दिया है और ये बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। अब हम गैस को बंद कर लेंगे और इसे एक बाउल में या तो प्लेट में निकाल लेंगे। तो अभी के लिए मैं इसे एक बाउल में निकाल लेती हूँ और इसे साइड में रख देंगे। पैन को वापस से गर्म करने के लिए रख देंगे। पैन गर्म होती है तब तक एक ट्रे ले लेंगे और उसको घी या तो तेल लगाकर ग्रीस कर लेंगे। पैन गर्म होते ही उसके अंदर गुड़ का पाउडर डाल देंगे और शहद भी डाल देंगे। गैस को मीडियम फ्लेम पे रख के इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे जब तक कि ये मेल्ट ना हो जाए। जिस तरह से हम चिक्की के लिए गुड़ को गर्म करते हैं, उसी तरह से इस गुड़ को भी गर्म होने देंगे। इसे हम थोड़ा सा पानी में डालकर चेक कर लेंगे। अगर ये सेट होने लगे तो हम गैस को लो फ्लेम पे कर लेंगे। तो हमारा गुड़ अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर नींबू का रस डाल देंगे, हिलाकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस को लो फ्लेम पे कर लेंगे। हमें इसे बहुत ज्यादा नहीं पकाना है, अगर ये बहुत ज्यादा कड़क हो जाएगा तो चिक्की भी कड़क हो जाएगी।
अब इसके अंदर भुने हुए ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। अब इसे मिक्स करते हुए 1 से 1.5 मिनट जितना भून लेंगे। गैस को लो फ्लेम पे रख के इसे अच्छे से मिक्स करते हुए 1 से 1.5 मिनट जितना भून लेंगे और गैस को बंद कर लेंगे। हमने जो ट्रे को ग्रीस करके रखा है उसमें इस मिक्सचर को निकाल लेंगे। यहाँ पर मैंने ग्रीस करने के लिए भी ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल किया है, लेकिन आप चाहे तो घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसे हम रेक्टेंगल शेप में या तो स्क्वायर शेप में अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। आप चाहे तो एक कटोरी के बैक साइड से भी इसे लेवल कर सकते हैं, जिससे कि इसकी ऊपर की लेयर एकदम स्मूथ हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसे अच्छे से सेट कर लिया है। अभी ये हल्का सा गुनगुना है, तो अभी ही हम इसके अंदर कट लगाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैं इसे रेक्टेंगल बार के शेप में बना रही हूँ, तो उस हिसाब से कट कर रही हूँ, लेकिन आप अपनी पसंद अनुसार इसे छोटी, पतली या तो बड़ी साइज में कट कर सकते हैं। इसे हम सेट करके इस तरह से कट करके बार के शेप में या तो चिक्की के शेप में बना सकते हैं, या तो इसके लड्डू भी बना सकते हैं। इसे अब हम सेट होने देंगे। तो ये देखिए थोड़ी ही देर में ये अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कि ये बड़ी आसानी से अलग हो जाएंगे। तो हमारा एनर्जी से भरपूर ड्राई फ्रूट्स बार तैयार है। आप इसे खाइए, खिलाइए, सबको बहुत ही मजा भी आएगा और हेल्दी का हेल्दी भी हो जाएगा। तो हमेशा की तरह अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में भी इसे शेयर कीजिएगा और कमेंट में मुझे जरूर बताइएगा कि आपको कौन से शेप में पसंद है या तो लड्डू के शेप में पसंद है। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।